90% लोग इस कांटेदार पौधे को खरपतवार समझकर इग्नोर कर देते हैं, लेकिन ये कोई खरपतवार नहीं बल्कि एक प्राकृतिक औषधीय जड़ी बूटी है जो आपकी सेहत बदल सकती है। दरअसल इसे कटीली चौलाई कहा जाता है। आयुर्वेद में इसे रामदाना के नाम से जाना जाता है। यह पौधा अक्सर ग्रामीण इलाकों में खेतों और रास्तों के किनारे उगता है। इसकी खासियत यह है कि यह पीलिया, बवासीर, गठिया और यहाँ तक कि सांप के काटने जैसी समस्याओं में भी उपयोगी माना जाता है। साथ ही इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए चौलाई के साग का सेवन बेहद लाभकारी होता है। हालांकि किसी भी समस्या में इसका सेवन करने से पहले आयुर्वेदिक एक्सपर्ट की सलाह जरूर लेनी चाहिए।